अगर हम स्टार्टिंग से ही स्टेप बाय स्टेप काम करना सीख ले तो हमारे लिए हम प्रॉब्लम को ढूंढना बहुत बड़ा बात नहीं होता, बहुत इजी तरीके से हम लोग ढूंढ पाएंगे। कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, उन प्रॉब्लम को लेके आपको घबराना नहीं है। ये कैसे करूँ, ये कैसे करूँ, ये तो मुझे कभी नहीं मिला, ये फर्स्ट टाइम मुझे मिल रहा है, ये प्रॉब्लम तो मैं आज तक देखा ही नहीं, सुना ही नहीं, ऐसे कभी नहीं सोचना है। प्रॉब्लम कुछ भी हो सकता है। इस फील्ड में कॉमन प्रॉब्लम बहुत ही कम होता है। हर रोज़ एक नया कार होगा आपके पास, हर रोज़ एक नया प्रॉब्लम होगा और उसका सोल्यूशन भी अलग अलग होगा। लेकिन जो हमारा डायग्नोसिस का तरीका होता है ये सेम ही रहेगा। हर रोज़ स्टेप बाय स्टेप ही चेक करेंगे। अगर हम लोग एक ही तरीके से चेक करेंगे, स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे, तो बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसान तरीके से हमें प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलेगा। तो बातें हम लोगों ने बहुत कर लिया, अब चलिए काम करते हैं।